एक छोटा सा पक्षी था जो उड़ने की कोशिश कर रहा था। वह अपने पंखों को फड़फड़ाता था, लेकिन वह उड़ नहीं पाता था। एक दिन उसने एक बड़े पक्षी से पूछा, मैं उड़ने की कोशिश करता हूँ, लेकिन मैं उड़ नहीं पाता हूँ। क्या मैं कभी उड़ पाऊंगा? बड़े पक्षी ने कहा, तुम्हारी कोशिश ही तुम्हें उड़ने में मदद करेगी। बस कोशिश करते रहो और तुम एक दिन उड़ने में सफल हो जाओगे। छोटे पक्षी ने बड़े पक्षी की बात मानी और कोशिश करते रहे। धीरे धीरे वह अपने पंखों को फड़फड़ाते हुए थोड़ा ऊपर उठने लगा और एक दिन वह उड़ने में सफल हो गया। इस पक्षी के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है।